इसका जो है चार्जिंग सॉकेट ख़राब हो चुका है, चार्जिंग सॉकेट काम नहीं कर रहा। तो इसको अपन ये वाला चार्जिंग सॉकेट बिठाएंगे दोस्तों, इसको इस जगह अल्टर करके। और चलो दोस्तों, इसको पहले किट को बाहर खोल लेंगे। दोस्तों इसको खोल लिए अपन ने। किट खोल लिए दोस्तों इसका।